मेरा एक ही सपना है, मुझे ट्रेवल करना है जितना हो सके उतना। दुनिया का हर एक कोना देखना है। मैं सिर्फ काम करने, 2 वक्त का खाना खाने या फिर रात भर सोते रहने के लिए नहीं बना हूँ। नेचर ने हमारे लिए इतने नज़ारे बनाए हैं जो मैं देखना चाहता हूँ। मैं अभी 20 साल का हूँ, लेकिन लगता है काश ये सफ़र पहले शुरू किया होता। मैं ये रिग्रेट ज़िंदगी पर उठाना नहीं चाहता, इसलिए मैं अभी शुरू कर रहा हूँ, क्योंकि पैसा वापस कमा लूँगा, वक्त नहीं। ज़िंदगी का असली मज़ा सिर्फ जीने में नहीं, घूमने में है।